संविधान की आवाज में आप सभी का स्वागत है। आप देख रहे हैं कि सब बोल रहे हैं, नेताजी बोल रहे हैं, न्यूज एंकर वाले बोल रहे हैं, सोशल मीडिया तो चिल्ला रही है, पर एक आवाज अभी भी धीमी है। वह है संविधान की आवाज। मैं वापस आ गया हूं उसी आवाज को बुलंद करने। ये चैनल संविधान की भाषा को समझाएगा, क्योंकि संविधान की आवाज आपकी आवाज है।